हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं बात करने वाला हूँ बच्चों को सर्दी खांसी बुखार के बारे में, क्योंकि आजकल कॉमन हो गया है सर्दी खांसी बुखार। क्योंकि ठंड के मौसम में बच्चे को ज़्यादातर सर्दी खांसी बुखार बहुत तरह देखा गया है। तो चलिए इसी बारे में आज बात कर 1 साल के ऊपर के बच्चे के दवाई के बारे में बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको बच्चे को फीवर हो गया है तो P120 या P250 आप कोई सा ले सकते हैं, लेकिन हमें भी P120 की बात कर रहा हूँ, जिसमें पैरासीटामोल 120 mg देखने के लिए मिलेगा और इसका प्राइस आपको 35 रुपया पड़ेगा। ये फीवर की कंडीशन में यूज होने वाली दवा है। तो चलिए इस फीवर के लिए तो ये पैरासीटामोल दे देंगे। और बच्चे को खांसी है तो उस समय कौन सा दें, तो बहुत सारा आता है। तो मेरे पास एक स्पीड किट है जो कि खांसी में बहुत ही ज़्यादा बेस्ट और अच्छा काम करता है। तो बहुत ही अच्छा है, आप बच्चों को ये दे सकते हैं। इसका 81 रुपीज़ इसका MRP है और इसमें लेवोसोल्बुटामोल, सल्फेट, एम्बरोलोक, हाइड्रोक्लोराइड कॉम्पोजिशन होता है और ये भी खांसी में बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है। और इसके बाद बच्चों को सर्दी है तो उसके लिए आपको मोन्टीना एल, जो कि बच्चे के बहुत ही अच्छा बच्चे में यूज होने वाली दवा है और सियान में भी होता है, लेकिन ये बच्चे के लिए है, 1 साल से ऊपर के लिए है। तो मोन्टीना एल लेना है, जिसे मोन्टूला कास्ट आपको मिल जाएगा और इसका प्राइस आपको 43 रुपीज़। और एरिस्टो कंपनी जो इनको मैन्युफैक्चर करता है बच्चे को। तो बात कर लिए आप पूरा ट्रीटमेंट। तो चलिए बात कर लेते हैं सर्दी खांसी बुखार क्यों होता है। तो ठंड के मौसम में ये सब कॉमन हो चुका है और बच्चे को बाहर निकाल देते हैं, आप माँ उसका दूध पिलाते रहते हैं और पानी उनी गिरने लगता है बच्चा। इस कारण भी बच्चों को सर्दी हो जाता है। और ठंड के मौसम में बच्चों को कपड़ा वपड़ा पहना के रखिए और आग उग सेकाते रहिए, इस कारण कम होगा। तो बच्चों को ये एक तरफ से वायरस होता है, बैक्टीरिया इन्फेक्शन के कारण होने वाली बीमारी से है। तो ये इतना दवाई चाहिए। और मैं कहने की बात, और कोई भी सा भी दवाई पिलाने से पहले डॉक्टर से ज़रूर सलाह ले लीजिएगा। मेरा कहने का मतलब है कि मैं बता रहा हूँ जो ये सब दवाई आप ले सकते हैं डॉक्टर के एडवाइस पर। तो चलिए बात कर लेते हैं डोजेज के बारे में। तो आपके बच्चे 1 साल के हैं तो मोन्टीना एल में से आपको 4 ml और में से भी स्पीड किट में से भी 4 ml और इसमें से भी मोन्टीना एल 4 ml रात के रात देनी है और स्पीड किट 4 ml सुबह दोपहर शाम को देनी है। और पैरासीटामोल आपको बच्चे को वेट के हिसाब, जैसे कि बच्चे आपको 10 kg के है 6 ml, या आपको बच्चे 7 kg के है तो इसी के हिसाब से जैसे कि 15 mg पर kg के हिसाब से आप दे सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं इम्यूनोसेफ O50 के बारे में। तो ये भी एक एंटीबायोटिक दवा है जो कि बच्चों में यूज होने वाली दवा है। तो ये इम्यूनोसेफ आपको देनी है 4 ml सुबह शाम, जो कि इसमें TMG मिल जाएगा। तो यह भी बहुत ही अच्छा काम करने वाला है। तो इसमें एक पानी की बोतल आता है, उससे अच्छा से मिक्स कर लेना है और तब बच्चे को देनी है। मिक्स करके अच्छी से जब मिक्स हो जाए तो बच्चे को पियानी है और 7 दिन के अंदर में ख़त्म कर देनी है। लेकिन ये तो 3 दिन का डोज है, 3 दिन बच्चों को कंटिन्यू पियाइए, सर्दी खांसी बुखार ख़त्म हो जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।